सामान्य खांसी। बच्चे के अंग प्रत्यंग अत्यंत कोमल होते हैं, फलस्वरूप वे जल्दी ही बीमारियों के शिकार हो जाते हैं। इसी कारण उन्हें खांसी भी होने लगती है। ये मौसम बदलने, कब्ज रहने, अधिक भोजन करने, खट्टी चीजें और मैदे की चीजें अधिक खाने से हो जाती है। सामान्य खांसी का कारण। खांसी ज्यादातर वात, पित्त और कफ के बिगड़ जाने से होती है। ये अपने आप में कोई रोग नहीं है। बच्चों को ठंड लगने, धूल धुआं आदि के कारण स्नायुओं में गड़बड़ी होने से खांसी का रोग हो जाता है। खांसी होने पर बच्चा कभी-कभी जोर-जोर से खांसने लगता है। खांसी सूखी भी होती है और बलगम वाली भी। दोनों प्रकार की खांसी में बच्चे को बहुत कष्ट उठाना पड़ता है। अगर आपके बच्चे में ऐसी पहचान दिखाई दे तो इसका नुस्खा हमारे पास है। 2 बूंद लहसुन का रस शहद में मिलाकर बच्चे को दिन में 3 बार चटाने से खांसी में बहुत आराम मिलता है। 1 चम्मच गेहूं के चोकर में जरा सा सेंध नमक मिलाकर 1 कप पानी में पकाएं। जब पानी 1/4 कप रह जाए तो बच्चे को पिला दें। 2 काली मिर्च का चूर्ण शहद से चटाना चाहिए। 1 ग्राम छोटी पीपल का महीन चूर्ण शहद में मिलाकर दिन भर में 3 से 4 बार चटाएं। 10 ग्राम फूला सुहागा में 10 ग्राम शहद मिलाएं। इससे 1 शीशी में भर लें। दिन भर में 4 बार बच्चे को चटाएं। 5 ग्राम मुलहठी का चूर्ण शहद से खिलाएं। आधा चम्मच हल्दी को थोड़े से दूध में घोलकर सुबह शाम देने से खांसी चली जाती है। आधा चम्मच अदरक के रस में शहद मिलाकर बच्चे को दें। थोड़े से अजवायन का चूर्ण शहद के साथ चटाएं। अनार के पेड़ की छाल बच्चे को चूसने के लिए दें। ये खांसी के लिए बहुत लाभकारी माना गया है। Thanks for watching this video. To watch more interesting videos, please subscribe our channel.